अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम इन टुडेज़ कुज़ीन विद अकीला। आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सा फूड स्ट्रीट स्टाइल में तवा चिकन। ये बहुत ही मज़े की और आसान सी रेसिपी है। चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तवा चिकन बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो आप नोट कर लें। एक चिकन ब्रेस्ट पीस लेकर इसको स्ट्रिप्स में काट लें, चाहे तो क्यूब्स में काट लें। हाफ कप कुकिंग ऑयल, 1 टेबलस्पून चॉप्ड लहसुन अदरक, दो दरमियाने साइज के टमाटर लेकर उनको बारीक स्ट्रिप्स में काट लें। 5 टेबलस्पून दही, 2 टेबलस्पून लंबाई में कटी हुई अदरक, हाफ कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया, 3 से 4 हरी मिर्चें लेकर उनको बारीक काट लें। 2 टीस्पून कसूरी मेथी, 2 लेमन लेकर उसको स्लाइस में काट लें। नमक हस्बे ज़रूरत, हाफ टी स्पून लाल मिर्च, हाफ टी स्पून काली मिर्च, हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, 1 टेबलस्पून कुटा हुआ सूखा धनिया। अब हम तवा चिकन बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम गरम तवे पे हाफ कप कुकिंग ऑयल डालेंगे। इसको अच्छी तरह से गरम करेंगे दरमियानी आंच पर। सबसे पहले हम इसमें शामिल करेंगे लहसुन अदरक जो हमने चॉप करके रखा हुआ था। अब इसको दरमियानी आंच पे हम 3 से 4 मिनट तक इसको फ्राई करेंगे। ये आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। जब इसका अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर हो जाएगा तो हम इसमें शामिल करेंगे चिकन जो हमने स्ट्रिप्स में काट के रखा हुआ था। थोड़ा सा मिक्स करने के बाद इसमें हम शामिल करेंगे थोड़ा सा पानी, 2 से 3 चम्मच। पानी शामिल करने की वजह से हमारा जो चिकन है वो तवे पे बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और अच्छी तरह से ये फ्राई भी हो जाएगा। इसको हम 2 से 3 मिनट तक दरमियानी आंच पे फ्राई करेंगे। 3 से 4 मिनट हो गए हैं। हमने इसको अच्छी तरह फ्राई करना है जब तक इसका पानी ना ड्राई हो जाए। तीन से 4 मिनट हो गए। आप ये देख सकते हैं कि पानी बहुत अच्छे तरीके से ड्राई हो चुका है। इसको फ्राई करने के बाद अब हम इसमें तमाम मसाले शामिल कर देंगे। नमक, मिर्च, हल्दी वगैरह जो मैंने आपको बताया था। इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। इस पॉइंट पे हम आंच को हल्की कर देंगे। तमाम मसाले डाल के हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें शामिल करेंगे बारीक कटे हुए टमाटर। इसको मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद किसी भी ढक्कन से इसको ढक के 15 से 20 मिनट के लिए हल्की आंच पे हम इसको छोड़ देंगे। पंद्रह से 20 मिनट हो गए। जो टमाटर हमने इसमें शामिल किए थे वो बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें 5 टेबलस्पून दही शामिल करेंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स करें।
आंच को थोड़ा सा तेज़ कर लें। तेज़ आंच पे अब हम इसको पकाएंगे। ये आप देख सकते हैं कि दही ने अपना पानी छोड़ दिया है। 6 से 7 मिनट तक इसको तेज़ आंच पे अब हम पकाएंगे। ये आप देख सकते हैं दही का पानी अच्छी तरह खुश्क हो चुका है और मसाला भी घी से अलग हो गया। अब हम आंच को हल्का कर देंगे और इसमें शामिल करेंगे बारीक कटी हुई अदरक, बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, थोड़ी सी कसूरी मेथी और चंद लेमन के स्लाइस जो हमने काट के रखे थे। और अब हम शामिल करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसको दोबारा ढक के हल्की आंच पे 5 मिनट के लिए दम पे रख देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। हमारा तवा चिकन बिल्कुल तैयार है। अब हम चूल्हा बंद कर देंगे। आई होप कि आज की ये मज़ेदार सी तवा चिकन की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी क्लिक कर लें।